હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ વિષય અંદર સ્વચ્છતા જેની સાથે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરી બાજુમાં બે લાયકનને પ્રેસ કરો જેથી તમને અવનવા વિડીયોની માહિતી નોટિફિકેશન મળી શકે વિડીયો લાઇક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને शेयर करो तो विषय हिंदी, इकाई प्रश्न एक तो गंदगी से हमें कूड़ा कहाँ डालना चाहिए कूड़े दान में बच्चों द्वारा किसके मोहल्ले की सफाई की गई अजय के नालियों में पानी क्यों रुक हुआ है तो कूड़े के कारण किस की किसकी जड़ है रोगों की प्रश्न एक बार निम्नलिखित वाक्य कौन कहता है लिखिए बेटा नगर पालिका की गाड़ी आया करती है अजय की माता जी अजय तुम्हारे मोहल्ले में इतनी गंदगी क्यों है मोहन हम लोग स्वयं ही अपने मोहल्ले को स्वच्छ रखेंगे मोहल्ले का एक व्यक्ति तुम ठीक कहते हो गंदगी बहुत से रोगों की जड़ है अध्यापक घर का कूड़ा कूड़ेदान में ही डाले अध्यापक હવે વિદ્યાર્થી મિત્રોની કમેન્ટ હોય છે કે સર ધોરણ પાંચ જે છે એના દરેક વિષયના અમારે વિડિયો લેક્ચર જોવા છે તો ભાઈ દરેક વિષયના વિડિયો લેક્ચર મળશે તો હા ભાઈ મળશે ક્યાંથી મળશે સર તો મિત્રો તમને ચોક્કસ જણાવી દઈએ આપણી વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન માંથી તમને મળી જશે ત્રણથી બાર ધોરણના તમામ વિષયના વિડીયો લેક્ચર સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણેનું મટીયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી ગેમ ડાઉનલોડ કરીએ ત્યાં જઈને વેડ ડિજિટલ નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો ઓપન કરશો એટલે આ પેજ ખુલશે જેમાં મોબાઈલ નંબર નાખી ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલે પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી પરીક્ષાના પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરી ગણિત ગુજરાતી આસપાસ અહીંયા હશે ઇંગ્લિશ હિન્દીના વિડીયો निहाली सक्षो ત્યાર પછી આવશે ખરા ખોટા છે ભાવેશ કૂડા કૂડેદાન મે નહીં ડાલતા ખોટું આસ્મિન ખાને સે પહેલે હાથ ધોતે હે ખરો પ્રતિ નિયમિત બ્રશ કરતી હે ખરો પરેશ મેદાન મે ઇધર ઉધર થૂકતા હે ખોટું सागर સ્વચ્છ હોકર નિયમિત पाठशाला જાતા હે ખરો નિમનલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ મોહлле મે ગંદકી ક્યું થી तो मोहल्ले में लोग कूड़ा कूड़ेदान में न डालकर सड़क और नालियों में फेंकते थे जिससे गंदगी फैली हुई थी मोहन के ऊपर क्या गिरा मोहन के ऊपर केले का एक छिलका गिरा बदबू कहां से आ रही थी तो बदबू नालियों में फंसे हुए कूड़े और रुके हुए पानी से आ रही थी रोग क्यों होते हैं? तो रोग गंदगी और उससे पैदा होने वाले मक्खी मच्छरों के कारण होते हैं सभी बच्चे अजय के मोहल्ले में क्यों गए सभी बच्चे अजय के मोहल्ले में सफाई करने और लोगों को स्वच्छता का महत्व समझाने के लिए गए अध्यापक ने लोगों को क्या समझाया अध्यापक ने लोगों को समझाया कि घर का कूड़ा कूड़ेदान में ही डाले और अपने घर तथा आसपास की जगह को साफ सुथरा रखें क्योंकि गंदगी से रोग फैलते हैं कूड़ा कहाँ डालना चाहिए कूड़ा कूड़ेदान में डालना चाहिए प्रश्न त्र नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए सुंदर बाग में सुंदर फूल खिले हैं अच्छा मोहन एक अच्छा लड़का है कोमल यह फूल की पंखुड़ी बहुत कोमल है बड़ा हमारे घर के सामने एक बड़ा मैदान है लाल मेरे पास एक लाल रंग की गेंद है निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया को रेखांकित करके वाक्य के सामने लिखिए हिरन केला खाता है तो खाता है कृष्णा दूध पीती है तो पीती है हार्दिक क्रिकेट खेलता है तो खेलता है मैं सुबह में भजन सुनता हूँ तो सुनता हूँ अमित सुंदर चित्र देखता है तो दीपता है प्रश्न चार दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए हमारा वर्णन विद्यार्थी मित्रों बरबर तो इस चित्र में दीपावली के त्योहार का उल्लासपूर्ण दृश्य दिखाया गया है पूरा परिवार एक साथ मिलकर दीपावली मना रहा है पीछे की दीवार पर दीपक जल रहे हैं जो पूरे कमरे को रोशनी से भर रहे हैं एक महिला हंसते हुए अपने परिवार के साथ खुशी मना रही है एक युवक आराम से बैठा हुआ बातचीत कर रहा है बच्चे मिठाइयों का आनंद ले रहे हैं और खुश नजर आ रहे हैं। मेज पर रंग बिरंगी मिठाइया उपहार और पटाखे सजे हुए हैं, जो त्योहार की खुशी को और बढ़ा रहे हैं। पूरे कमरे को खूबसूरती से सजाया गया है जिससे घर में त्योहार का माहौल झलक रहा है यह चित्र एक खुशहाल परिवार के दीपावली मनाने की खुशी और उत्साह को दर्शाता है त्यारछी निम्नलिखित विषय पर निबंध लिखिए मेरी पाठशाला मेरी पाठशाला का नाम रामपुरा प्राथमिक शाला है यह स्कूल मेरे गांव में स्थित है यहाँ पर आठ शिक्षक हैं जो हमें अच्छी शिक्षा देते हैं हमारे स्कूल में एक सुंदर बगीचा है और चारों ओर हरियाली फैली हुई है स्कूल में हम सभी विद्यार्थियों को खेलने पढ़ने और अच्छे संस्कारों के बारे में सिखाया जाता है मेरे स्कूल की बिल्डिंग बहुत सुंदर है इसमें कई कमरे हैं जहाँ हम अपनी कक्षाओं में पढ़ाई करते हैं मेरी कक्षा में मेरे साथ 40 से अधिक विद्यार्थी पढ़ते हैं हमारी कक्षा में एक ब्लैक बोर्ड है जहां हमारे शिक्षक हमें पढ़ाते हैं मैं स्कूल में किताबों के अलावा कंप्यूटर कंप्यूटर विज्ञान प्रयोगशाला और गणित प्रयोगशाला भी है जहां हमें हर विषय का अच्छा अभ्यास कराया जाता है त्यारछी मेरे स्कूल के शिक्षक बहुत ही अच्छे हैं वे हमेशा हमें अच्छे संस्कार और शिक्षा देते हैं वे बच्चों के साथ अच्छे से व्यवहार करते हैं मुझे अपने स्कूल में पढ़ाई करना बहुत अच्छा लगता है मुझे पूरा यकीन है कि मेरी पाठशाला मुझे अच्छे इंसान और बेहतर विद्यार्थी बनाएगी मेरा दोस्त मेरा दोस्त का नाम रामू है हम दोनों पाँचवीं कक्षा में पढ़ते हैं रामू बहुत ही अच्छा और समझदार लड़का है वो हमेशा मुझे पढ़ाई में मदद करता है और मैं भी उसे पढ़ाई में मदद करता हूँ हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहते हैं रामू बहुत मेहनती है वह हमेशा समय पर स्कूल आता है और पढ़ाई में हमेशा अव्वल रहता है वह मुझे खेल कूद में भी साथ देता है और हम दोनों साथ में क्रिकेट और कबड्डी खेलते हैं रामू बहुत अच्छे गुणों वाला लड़का है वह हमेशा दूसरों की मदद करता है और किसी भी काम को न्यायपूर्ण तरीके से करता है मुझे गर्व है कि मेरा है कि मेरा दोस्त रामू है चलो त्यार इतना जानिए अंगों के काम और नाम તો આ સાથે સરસ મજાનું સોલ્યુશન છે એ વિદ્યાર્થી મિત્રો પૂર્ણ થઈ ગયું તો તમારા મિત્રો દોસ્તો જાણ કરો ચેનલમાં નવી ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઈક કરો અને આ વિડીયો કેવો લાગ્યો ચોક્કસથી કમેન્ટ કરશો તો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત ઓલ ધ બેસ્ટ